हेलो एंड वेलकम टू अनदर वीडियो गाइस। तो आज मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इधर आओ। जो इंजन का नॉइज़ आता है ना रोनिन का, यहाँ से वो ये जगह से जो आवाज़ आता है बहुत गंदा वाला, वो आवाज़ आप कैसे ठीक कर सकते हो उसके बारे में बताऊँगा। तो देखो सबसे पहले क्या रहता है ना, एक स्पॉकेट रहता है। देखो मैंने अभी चेंज करके लाया हूँ, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। एक सेकेंड रुक जाओ। ये देखो, ये है बिल, इसमें कॉस्ट है 0 और यहाँ पे दिखा है स्पॉकेट इंजन रबर। ठीक है जी, रबड़ी। तो रबड़ी खाने वाला नहीं है ये इसके अंदर जो छोटा वाला इंजन जैसा दिखता है ना, स्पॉकेट यहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है। तो मैंने फर्स्ट सर्विस में लेके गया था बाइक, तो लोगों ने लूप करो ठीक हो जाएगा ऐसा वैसा बहुत सारा घुमाया, पर ठीक हुआ नहीं है। उसके बाद मैंने डाला था मेल कंपनी में। तो जिन रोनिन वालों को दिक्कत आ रहा है ना कि ये पार्ट से आता है, यहाँ पे जो स्पॉकेट रहता है वो उसका पता नहीं। अभी उन्होंने खोलने के बाद वो बोल रहे थे शायद उसका शेप थोड़ा बिगड़ा हुआ था, उसके वजह से आवाज़ आता होगा। तो शायद वो मैन्युफैक्चर डिफेक्ट रहेगा, और जितने की गाड़ी में वो शेप का बना रहेगा ना, सारे में दिक्कत आता होगा। तो ये पार्ट चेंज करने के बाद अभी मेरे गाड़ी से बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं आ रही है। देखो मैं चालू करके भी बताता हूँ आप लोगों को। देखो चेंज का एकदम नॉइज़ नहीं है। तो ये तो क्या हो रहा था ना, मेरा गाड़ी जैसे ही मैंने 5th गियर में 4th गियर में, मैंने गाड़ी को 5th गियर में लेके जाता था, 4th गियर में 40 प्लस करता था, बहुत गंदा आवाज़ आ रहा था। अभी वो आवाज़ एकदम से चला गया है, 0 हो गया है। मतलब ऐसा नहीं है कि जुगाड़ वाला काम हुआ है, पूरा 100% काम हुआ है। तो मैं एक सर्विस सेंटर में गया था, वहाँ पे लूप बोल रहे थे। दूसरे सर्विस सेंटर में वो लोग ने ऑलरेडी ये सॉल्व करा हुआ था, और उन्होंने दोनों स्प्रॉकेट चेंज किया था। बेस मॉडल का रेड कलर का था, बट मेरे इसमें खाली सामने वाला चेंज किया। मैंने टेस्ट ड्राइव लिया और 70-80 तक गाड़ी भगाया, कोई आवाज़ नहीं है, माइनर सा आवाज़ है, वो चला सकता है। पर 30-40 में बहुत ज़्यादा वाला आवाज़ था, वो अभी बिल्कुल से निकल गया है। और ये पार्ट ओपन किया था वो लोग ने, देख सकते हो। नए गाड़ी में पार्ट वार्ट ओपन होना नहीं चाहिए, जबकि TVS को ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। बट ठीक है, 0 कॉस्ट में कर दिया। TVS में मैंने मेल किया हुआ था। तो अगर आपका सॉल्व नहीं हो रहा है सर्विस सेंटर से, तो आप मेल करो, कंपनी के थ्रू जाओ, तो वो लोग चेंज करवा देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे मेरा किया हुआ है। और मेरा पहला सर्विस जब मैंने किया था उसका भी एक्सपीरियंस शेयर करूंगा बहुत ही जल्दी। तो ये वीडियो मैंने इसके लिए बनाया कि बहुत गंदा सा जो नॉइज़ यहाँ से आता है, उससे बहुत लोग परेशान हैं। तो उन लोगों के लिए देखो, ये पार्ट आप चेंज करवाओ। अगर आपका लूविंग से नहीं हो रहा है तो आप ये पार्ट चेंज करवाओ, अंदर से जो स्पॉकेट है। उसके बाद देखो आपका आवाज़ मेरे हिसाब से 100% सॉल्व हो जाएगा। चलो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाना मत भूलना।